अभी मैं गाड़ी का काम कराने जा रहा हूँ। मैंने कुछ दिन पहले बेरिंग चेंज कराया था। अब मैं आपको ज़रा आवाज़, ये लाउडनेस पता नहीं फ़ील हो रही कि नहीं हो रही बेरिंग की। ठीक है, कोई वो नहीं है, वाइब्रेशन नहीं है, 70 पे गाड़ी चल रही है, बिल्कुल स्मूथ है, बट एक ऊंची लाउडनेस आ रही है। अगर आपको ये आवाज़ आ रही है तो अभी मैं जाके गाड़ी का काम कराता हूँ, फिर उसके बाद आवाज़ फ़ील कराता हूँ कि यार क्या है, इसमें कोई चेंज आया है कि नहीं आया। बेरिंग की बड़ी ऊंची गूंज होती है। ठीक है, इसके अंदर बेरिंग की तो आवाज़ आपको फ़ौरन समझ आ जाती है कि यार ये कोई, अभी ये सुनिएगा ज़रा गूंज। एक्सीलरेटर छोड़ने से आवाज़ बढ़ रही है। ठीक है, एक्सीलरेटर देते हुए भी बढ़ रही है, और जो छोड़ते तो ज़रा, जब व्हील मेरे ख्याल है अपना आरपीएम लूज़ करता तो और ऊंची आवाज़ आती है। आरपीएम हासिल करते हुए ज़ाहिर बात है उसकी पावर, अब खैर रही है, आरपीएम जब तेज़ किया तो और बढ़ गई आवाज़। तो ये व्हील बेरिंग की आवाज़ है। अब हम इसका जाके व्हील बेरिंग को जो चेंज कराया था, उसने काबली चेंज किया था। नॉर्मली अवॉइड करना चाहिए काबली को, बट वो मेरा दोस्त था मैकेनिक, तो उसने कहा अच्छी हालत में, तो मैंने कहा ठीक है डाल दो। अब मैं जाता हूँ व्हील बेरिंग बताता हूँ आपको, ठीक है, कि किस तरह डायग्नोस करेगा वो ख़ुद बगैर चलाए। और बाकी है कि उसके बाद जो है चेंज करने के बाद आवाज़ क्या फ़ील आती है वो मैं आपको इंशाल्लाह बताता हूँ। अच्छा, अभी मैंने करवा लिया, उसका बेरिंग चेंज कराया। आई थॉट कि वो पीछे वाला बेरिंग जो काबली डाला है वो ख़राब हुआ होगा, बट जो नया डाला था वो शायद प्रेसिंग करते हुए जो है ना बेरिंग ख़राब हो गया। अब आप देख सकते हैं कि 50 की स्पीड पे गाड़ी चल रही है और कोई आवाज़ नहीं। रोड नॉइज़ थोड़ा बहुत जो है वो तो इस वजह से कि जर्नल के टायर डले हुए हैं, बट वो निगलेजिबल है। और इसके अलावा जो मैं एक्सीलरेटर देता हूँ, टर्निंग पे हूँ, एक्सीलरेटर दे रहा हूँ, कोई आवाज़ नहीं आ रही। वो एक लाउड गूंज थी ना, वो क्लियरली विजिबल थी, जो मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखाई थी। और बेरिंग चेंज करने के लिए ज़ाहिर बात है व्हील हब पूरा खुलता है। तो हब खोलने के बाद जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपने इसका कैम्बर ज़रूर एडजस्ट करना है। कैम्बर होगा और अलाइनमेंट सेट होगी आपका, जो हब अगर खुल गया है तो ये है बस। जो एक चीज़ मैंने सीखी है कि ये कि ड्राइवर के हाथ कभी गाड़ी नहीं भेजनी अपनी आंखों के सामने। अब मुझे नहीं पता कि वो बेरिंग जिसने दिया था वो ख़राब दिया था, हालांकि मैंने होंडा से मंगवाया था, या जिसने डाला है उसने गलत प्रेस किया, तो अब ये अल्लाह ही जानता है। लेसन लर्नड कि नेक्स्ट टाइम कभी भी किसी के हाथ गाड़ी नहीं भेजनी। अगर कोई काम करना है तो आपने खुद जाना है, क्योंकि 4500 रुपये का बेरिंग था, 1000 रुपये मजदूरी थी बेरिंग उतारने की, व्हील हब खोलने की और लगाने की। ठीक है, 300 रुपया खैरादी ने ले लिया, जो कि बेरिंग जिसने पंच करके दिया उसके अंदर, हब के अंदर, और जो लास्टली अलाइनमेंट फिर करानी पड़ी। तो ये 500-1000 रुपये का एक्स्ट्रा ख़र्चा। नेक्स्ट टाइम जब भी आप करें तो हमेशा गाड़ी को अपने हाथ में रख के खुद जाएं, ताकि ये कि देर एंड देन जो भी मसला हो उसको बंदा चेक कर ले। ये चीज़ अच्छा डायग्नोस करने का तरीका ये था कि उसने एक साइड से जैक पे उठाई गाड़ी लेफ़्ट फ्रंट से, और मुझे कहा कि आप फर्स्ट सेकंड थर्ड गियर डालें। आई थॉट कि राइट वाला व्हील नीचे, तो ये कहीं पे व्हील जो है वो ना करे, मसला ना करे, लेकिन वो एक व्हील पे गाड़ी चलती ही नहीं है। तो जब गाड़ी चलता, मतलब व्हील घूम रहा था लेफ़्ट साइड का, तो हवा में था, तो आराम से पता लग गया कि बेरिंग के अंदर मसला आ रहा है, गूंज है। फिर राइट का उठा के हमने देखा साइमल्टेनियसली कि राइट में बेरिंग मसला है कि नहीं है, और लेफ़्ट नीचे रखा तो मसला उसमें नहीं था। तो सिर्फ एक बेरिंग चेंज करने से मसला हल हो गया। मैंने पिछली दफ़ा दोनों चेंज कराए थे। अब कौन सा मसला क्यों आया, क्योंकि बेरिंग तो मैंने एक ही बंदे से लिए थे, तो मोस्ट प्रोबेबली कि जिसने खैरादिये ने बेरिंग को प्रेस किया था लेथ मशीन के अंदर, उसने वो ख़राब कर दिया था बेरिंग। तो ये शॉर्ट सा एक्सपीरियंस था, मैंने कहा आपको समझाऊँ। असल चीज़ थी आवाज़ सुनना और फिर उसको डायग्नोस करने का तरीका। ठीक है, वो मैंने आपको बताया कि एक व्हील को उठा के वो चेक कर लेते हैं। तो ये छोटी सी वीडियो थी, होप कि आपके लिए शायद यूज़फुल हुई हो। बाकी ये कि बाकी भी मैंने आपको बता दिया, इसके साथ साथ ख़र्चे अलाइनमेंट के भी हैं बेरिंग के बाद, और इसके अलावा ये कि वो जो खिरा दिएगा और जो लगाएगा उसका ख़र्चा अलग है।